अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जड़ी बूटियाँ और उनके ख्वास के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद गयूर हयात हाजिर है। आज हम जिस जड़ी बूटी की बात करेंगे इसका नाम है सत्यानासी। सत्यानासी के मुख्तलिफ नाम हैं। इसको अरबी में शजरतुल सौम, फ़ारसी में बादनजान दश्ती, बंगाली में सुरनछरी, संस्कृत में सुरन कसीरी और इंग्लिश में मैक्सिकन पॉपी कहते हैं। सत्यानासी का पौधा आधा मीटर से 1.25 मीटर तक का होता है। इसके तने और पत्तों पर कांटे होते हैं। पत्तों के ऐन दरमियान में एक सफ़ेद लकीर होती है। इसकी बहुत सी शाखें होती हैं और हर शाख के सिरे पर एक खूबसूरत और नर्म नाजुक फूल लगता है। जब ये फूल झड़ जाता है तो एक डोडा नमूदार होता है। ये इसका फल है। इसके फल के चारों अतराफ में कांटे होते हैं। फल खुश्क होने पर इसके अंदर से स्याह रंग के बीज निकलते हैं जो सरसों के दाना के बराबर होते हैं और इनसे तेल निकाला जाता है। सत्यानासी की जड़ जर्द रंग की होती है। ये बूटी अमूमन वीरान जगहों और बंजर ज़मीनों पर में पैदा होती है। ये पंजाब, यूपी और बंगाल में बकसरत पाई जाती है। ये बूटी मौसम रबी में गेहूं की फसल के साथ बकसरत पैदा होती है और मौसम बरसात में खुश्क हो जाती है। सत्यानासी जर्द रंग के फूल की होती है। इसकी ये किस्म बहुत मशहूर है। पर बाज़ लोग कहते हैं कि ये सफ़ेद फूल वाली भी होती है। इसका मजाज दूसरे दर्जे में गर्म खुश्क और बाज़ के नज़दीक तीसरे दर्जे में गर्म खुश्क है। यह खून साफ करने में मुफीद है। इसका तेल पेशानी पर लगाने से सर के दर्द में फौरी आराम मिलता है। नींद ना आती हो तो इसके तेल के 5 से 7 कतरे गाय के दूध में डालकर पीने से नींद आ जाएगी। सत्यानासी का दूध दिन में 2 बार आँख में लगाने से आँख के अमराज में अफाका होगा। सत्यानासी के पत्तों का पानी और तिल का तेल हम वज़न लेकर इसको पकाएं। जब पानी खुश्क हो जाए तो तेल को महफूज कर लें। इसको हल्का गर्म करके कान में डालने से कान के दर्द में आराम मिलेगा। सत्यानासी का तेल भी कान के दर्द के लिए मुफीद है। सत्यानासी को जलाकर राख बना लें और इस राख को पानी में डालकर अच्छी तरह हल कर लें और थोड़ी देर के लिए छोड़ दें। जब राख नीचे बैठ जाए तो ऊपर से पानी नितार लें और इस पानी को पकाएं। जब पानी खुश्क हो जाए तो नीचे नमक बच जाएगा। यह सत्यानासी का नमक है। इसको महफूज कर लें। यह नमक खांसी और दमा के अलावा पेट के दर्द, बदहज़मी, कब्ज़, जिगर के दर्द और हैज़ा के लिए बहुत मुफीद है। इसकी खुराक 2 से 3 रत्ती पानी के साथ इस्तेमाल करें और बच्चों को आधी रत्ती खुराक दें। सत्यानासी की जड़ को पीस लें और इसमें लाहौरी नमक और पीपल हम वज़न लेकर शहद में अच्छी तरह गूंद लें और चने के बराबर इसकी गोलियां बना लें। एक गोली सुबह शाम पानी के साथ इस्तेमाल करें तो पुरानी से पुरानी खांसी में आराम आ जाएगा। सत्यानासी की शाखों और पत्तों को निचोड़कर इसका रस निकाल लें और इसमें सफ़ेद शक्कर मिलाकर कमाम बना लें। रोज़ाना 5 तोला शरबत सुबह और शाम इस्तेमाल करें। जैसे भी जहरीले ज़ख़म हों चंद दिनों में ठीक हो जाएंगे। मुर्गन ग़ज़ाएँ, तेल, तुलसी और मछली से परहेज़ करें। सत्यानासी के बीज सिरका में पीसकर दांत पर लगाने से दांत ठीक हो जाएगा। सत्यानासी की जड़ 2 तोला और काली मिर्च 1 तोला अलग अलग पीसकर इनको सत्यानासी के पत्तों में खरल करके चने के बराबर गोलियां बना लें। 1 गोली रोज़ाना इस्तेमाल करने से हर किस्म का बुखार 3 दिन में उतर जाएगा। अगर बुखार चौथिया हो तो 2 गोली इस्तेमाल करें। 6 माशा सत्यानासी का रस गाय के दूध की लस्सी में इस्तेमाल करें तो पेशाब की नाली की सूजन ख़त्म हो जाएगी। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।